हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम बनाएंगे गाजर का हलवा। उसके लिए मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। मैंने कर लिया है कद्दूकस। देखिए गाइस, मेरा कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें मैंने डाला है घी भी अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें डालेंगे हम 2 लौंग को। इसी में अब हम डालेंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर को। इसे हम अच्छे से भूनेंगे। इसे हम ढकेंगे, ढक करके अच्छे से पकने देंगे इसे। देखिए गाइस, मैंने गाजर को अच्छे से भून लिया है। ये बिल्कुल सॉफ्ट भी हो गया है। इसी पे हम डालेंगे अब 1 गिलास गरम दूध ही डालेंगे, ठंडा दूध नहीं डालेंगे। इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसी पे डालेंगे मिल्क पाउडर। हम डालेंगे चीनी। इन सबको अच्छे से भूनेंगे। मीठा अब अपने हिसाब से रखें, कम या ज़्यादा। इसे हम हाई फ्लेम पर पकने देंगे। में ढक्कन हम नहीं लगाएंगे, खुला ही इसको पकाएंगे इस तरीके से हाई फ्लेम पर। देखिए गाइस, मेरा गाजर का कलर चेंज हो गया है। अब हम डालेंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स को, मिलाएंगे और थोड़ा सा पकने देंगे। देखिए गाइस, मेरा गाजर का हलवा तैयार है। अब हम इसे दिखाते हैं निकाल करके। देखिए, गाजर का हलवा बनकर मेरा तैयार है। इसी तरीके से आप भी घर पर बनाकर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में बताएं। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। लाइक कमेंट शेयर जरूर से करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।